उसे पूरा क्या हो छीन दिया। मुंह पे तो हाथ रखे। याद रखा था मानी हो आ गया। सॉरी यार, मानी गलती हो गई। अरे पता नहीं चलता ठीक है, देख मार दी आई जब तो बोला ये देख तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग। एक बार फिर आपका भाई हाजिर है आप लोगों की खिदमत में। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा भाई, आप भी कुछ बोल रहे हैं? नहीं। अस्सलाम वालेकुम। शर्मा गया लड़का। अरे अहमद साहब इधर आ रहे हैं। अहमद साहब अपना शिवलिंग क्या होता है? अरे कहना क्या चाहते हो? जैवलिन। तो तबीयत सही है? सही नहीं है तो बता दो। सही है, डन है, ओके। एनीवेज, टाइम बर्बाद किए बगैर डायरेक्ट आते मुद्दे पे। मुद्दा आज का ये है कि भाई का ब्लॉग चल रहा है लेकिन हम लोग कहीं जा रहे हैं। लेकिन हमारा प्लान ये है कि हम जिसके घर पे जा रहे हैं उनसे हमारा बहुत जबरदस्त अच्छा मजाक है, तो हम सोच रहे हैं उनके साथ जाके ना कोई प्रैंक कर दे। अब कौन सा प्रैंक करें ये रैंडमली हम चूज कर लेंगे। वहाँ जाके जो हमें मौका लगेगा ना, हम वहीं पे जाके कोई प्रैंक करेंगे ना। मैंने बोला नहीं कि हम जिसके घर जा रहे हैं ना हमारा उनसे मजाक है। तो भाई हम लोग अपने मामू के घर पे जा रहे हैं, बड़े मामू। तो भाई हमारा मुमानी से बेहद मजाक है, एक मेरी अम्मी और एक मुमानी। तो इनसे भाई मैं कोई मजाक भी कर लेता हूँ, प्रैंक भी कर लेता हूँ। ये लोग माशाल्लाह बुरा भी नहीं मानते। तो हमारा प्लान यही है कि भाई हम मुमानी के साथ कोई ना कोई प्रैंक करेंगे। मैं तो कह रहा हूँ स्नीजिंग वाला कर लेते हैं। स्नीजिंग की डिमांड भी बहुत आई थी, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि आप स्नीजिंग प्रैंक दोबारा करें। लेकिन अगर मुमानी के ऊपर छींक मारेंगे तो ना मुमानी बुरा मान जाए। क्या कर रहा है? नहीं करेंगे पक्का। कॉपिंग प्रैंक भी बहुत अच्छा था, वो भी आप कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी देख लेंगे, या तो स्नीजिंग या कॉपिंग प्रैंक, जो भी सूट करेंगे ना वो कर लेंगे। फिलहाल गाइस निकलते हैं भाई, बहुत टाइम हो गया, 8:30 बजे का टाइम हो गया। घर के कामों से फुर्सत नहीं मिलती तो हम कहीं भाई इस टाइम पे हम लोग निकलते हैं 8:30 बजे। कल रबीउल अव्वल भी है, रश भी बहुत होगा तो पता नहीं पहुंच पाएंगे। और रश है रोडों पे। मैं अभी गाइस चूल्हा लेने गया था, जो मैंने कल चूल्हा बनने के लिए दिया था ना, वो मैं अभी लेकर आया हूँ चूल्हा। तो रोडों पे वाकई में बेतहाशा कुछ पूछा। चूल्हा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आ गया सही हो गया। तो रोडों पे रश ऐसा नहीं है कि जुलूस निकल रहे हैं, लेकिन आम आवाम का बहुत रश है कि जल्दी जल्दी अपने अपने घरों पे पहुंच जाए। तो एनीवेज इससे पहले और मजीद रश बढ़े, हम लोग चलते हैं मामू के घर पे। मिलते हैं आप लोगों से मामू के घर पे। गाड़ी निकालें, पहली फुर्सत में निकल। भाई हम लोग आ गए मुमानी घर पे और हम आके बैठे हैं और मुमानी यहाँ से उठ के चलेंगे। भाई मुमानी को लाइट जाने वाली है। हाँ यार, यहाँ का मसला है, लाइट जाने का टाइम है। हो सकता है ना जाए क्योंकि 11 रबीउल अव्वल है। भाई कैसे जाने पर खैरियत से हैं? ये देखो फुल पीली पट्टी और फुल लाल ग्रीन पहना। तूने पीली क्यों पहनी? ग्रीन पहनता? अच्छा हाँ भाई, अभी ग्रीन पहनेगा ये भी पीली टोपी लगाया हुआ है। बाप बेटे के सेम मामला है भाई। तो एनीवेज लाइट अल्लाह करे ना जाए, अगर लाइट नहीं गई तो हमारा व्लॉग अच्छा बन जाएगा, और अगर लाइट चली गई तो भाई फिर तो एनीवेज मुमानी बैठेंगे तो फिर अपनी कार्रवाई शुरू करेंगे। तुम्हारे बड़े मजा आए भाई? खैरियत भाई? मुमानी घर पे हम लोग आए थे तो मुमानी से नहीं मिले हम लोग। भाई चेक कर रहे हैं मुमानी, चेक कर रहे हैं लिपस्टिक वगैरह माशाल्लाह, जैसे कोई रिश्ता विश्ता लेकर आया हूँ मैं इनका। भाई वीडियो अच्छी आएगी। नहीं, आप वैसे भी अच्छी आती हूँ मानी। तो भाई आप लोग बहुत दिनों से कह रहे थे भाई कहाँ है तुम्हारी मुमानी, कहाँ है तुम्हारी अम्मी? तो भाई आज फाइनली काफी दिनों के बाद मुलाकात हो रही है ना मानी। हाँ, बहुत महीने हो गए। हमारी तबियत ही सही नहीं चलती यार, कभी कुछ मसला कभी कुछ मसला कभी कुछ मसला। मुमानी की भाई हड्डियों में, जोड़ों में और मैदे में, गुर्दे में नया लगा इतनी तबीयत खराब, नजला, जुकाम, खांसी, बड़ा बुरा हाल हुआ था। चल झूठा। उनको तो नजला चल रहा है काफी टाइम से। तो इतना नजला, मौसम भाई कभी ठंडा हो रहा है, कभी सर्दी। हाँ ऐसे ही चल रहा है आजकल तो, मौसम ऐसे ही चल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हो क्या रहा है। गर्मी लगती है, पंखा खोलो तो ठंड लगने लगती है। चक्कर भी आ रहे होंगे। हाँ चक्कर तो आते हैं। ये तो वो तरस पीने के पानी का जरूर नजला खत्म नहीं हो रहा यार। दालचीनी का सही, दालचीनी का दालचीनी की चाय। हाँ उससे अदरक, हाँ दालचीनी पूरा क्या हो छीन दिया। अगर मुंह पे तो हाथ रखे। याद रखा था मानी हो आ गया। सॉरी यार, मानी गलती हो गई। उनको भी जरासीम लगा। करूंगा
तो सब जरासीम लगा दिए। मेरा नाम तो लगता नहीं है, फैलता है हमेशा। क्या करूं मैं, हिरा के मुंह पे इतनी छींके मार देता हूँ बेचारी। नहीं मारा करें ना, मुमानी का तो लिहाज किया करें कम से कम। पता नहीं चलता छींके देख के मार दी। ये जान के मार रहा लग रहा। मैं चाह रहा हूँ आपको एक धरना रह गया, मुमानी को वो भी लगा दूंगा, बाकी जान के मार रहा है। ये चीखे तो इनको आ रही है, खैर मुस्तकिल आ रही है। ये तो जान पूछ के ठीक रहा है। हाँ अब समझ गई हूँ वानी। भाई मेरी छींक मारो, छींके आ रही हैं। तो आप उधर मुँह छींके आ छींक। रही हैं, छींके आ रही हैं। छींके आई है जब तो बोला। मुमानी मारो, चाहता हूँ यार मेरी छींटों पे कंट्रोल करो। ये देखो देखना जान के मारा छींक साले का खोपड़ी तोड़ साले। आ रही है, सब सच में आ रही है वाकई में। मुझे तो नहीं आ रही, इनको आ रही है। जान के मारा। तो यार थूक फेंक रहे मुमानी। अब वो मुंह से निकल रहा है, झूठ मूठ के निकाल रहा है ये। तो मुंह से झूठ मूठ का ही निकाल ले। झूठ मूठ के थूक निकालना। वाह भाई वाह, क्या बात है मुमानी, कैसी बातें कर रही हैं। वैसे छींक। है नोज आ रही है आपकी। हमें नहीं थूक रहा है। अरे जान मुझे छींक रही है ऐसी। तो हमें इतना सारा थूक भी तो निकल रहा है। तो वो जान मुझे छींक रही इस वजह से ना, नाक निकलती वो तो आ रही है, अभी इसमें कर लो। अरे नाक में निकल रही, तो कह रहे मुंह थूक के निकल रहा है। छींकने से। ये देखो अबे वो छींके जा रहा है, उसकी निकल रही है। इतना थूक कहाँ से निकल रहा है? अरे निकाल रहे हमारी थूक और नाक मिक्स होकर निकल रही है। मेरा ऊपर छींक रहा है। अब तो करीब बैठा हुआ नहीं जा रहा। बेचारी कह रही कहाँ जाऊँ। कोई रुमाल टिश्यू दे दे, कोई टिश्यू विश्यू दे दे यार, बेचारे मुमानी पर कोई रुमाल देके बैठे हैं वहाँ साहब। टिश्यू दे दे। हैं मुमानी दुपट्टा दे दो यार अपना, यार दुपट्टा दे दो, शादी कर लो ना। उनको आज सारे जरासीम लगा के जाओगे। उनको आ ही जाएगी आज तो, छींकें आनी शुरू हो ही जाएंगी। ये देख जान बोल रही है ना, प्यारी समझ गई। आपने देखा कि ये लोग कितने सीधे लोग हैं, कसम खुदा की, इन्हें पता ही नहीं होता। देखिए ना, इनके साथ जो मर्जी है कर लो, ये बेचारे बस चक ही करते रहते। हमारी ये था, ये तेरे था। आप लोग बताएं यार, मैं किसी बड़े को थूक सकता हूँ? ये प्रैंक मैंने शादिया पे किया, सायमाबाजी पे भी किया। मैंने सायमाबाजी पे किया। शादिया का तो एक तकिया कलाम है। क्या कर रहा है मनु? सायमाबाजी ने लगाए थे एक दो। शादी में थप्पड़ मारे तो बड़ा मजा आ रहा है। अच्छा हम ये घर पे बोल के रहते हैं, हमने लगाया लगता है जैसे किसी को नहीं दिख रहा तो जाहिर है कोई समझेगा। अबे बोतल में खरीद के लेकर आया हूँ अभी। इससे पहले थे अच्छी गुलाब की बोतल थी ना, उससे तो और छींकें आ जाती थी। इसने बोला मैंने कहा भाई हमने पहले बोला था मुमानी पे करेंगे इस तरह, और हमारी मुमानी कुछ भी नहीं बोलेंगी, हमें पता था, खाली बोलेंगी क्यों छींक रहा है, हमारे पास थूक आ रहा है। और वही हुआ, हमें मुमानी की यही उम्मीद थी भाई। कर रहा है वो खास को क्या हो गया, मेरे ऊपर ही मुंह का वरना चीख आती है तो बंदा मुंह झुका लेता है कि वो इधर हो जाए। क्या हो गया, लिहाज ही नहीं कर रहा था। मेरे ऊपर। उमानी को हैरानगी हो रही थी, ये हो क्या गया आज? हाँ, मैंने कहा भाई ने बोला एक मुझे वाइट नजला ही रह गया था, वो भी ये करके चले जाएगा तो नहीं, बचेगा क्या? इंसान लिहाज मुरवतन बोल भी नहीं पाता। वो यही सोच रही थी क्या बोलूं। मैंने कहा वो नहीं बोलेंगी, लिहाज करेंगी वो, क्योंकि वो तो मेरी बहनें भी, उन्होंने तो मुझे बोल दिया ना, मान लिहाज कर गई, कुछ भी नहीं बोलेंगी। दोस्तों गाइस भाई, हादी ने हमें एक टास्क, एक गेम दी, सॉल्व करके दिखाएंगे तो मैं आपको कुछ भी नहीं दूंगा। तो ये तो 2 किले दिए मुझे जो है भाई। हाथी तुमने सॉल्व किया भाई ये? मैंने भी क्या हुआ, ये शायद आप लोग भी खेल चुके होंगे बचपन में। ये बहुत पहले आया था ये गेम। बचपन का नहीं है, ये जवानी का। नहीं नहीं, ये हमारे बचपन में था। ये कील निकालनी है ना? हाँ ऐसा इसमें, ना? हाँ। इतना आसान है। आपके पास 2 मिनट का टाइम है, आप निकाल सकते हैं। टाइम नोट करो पहले, टाइम। चलो हाँ भाई, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13। जल्दी कर लो। मैं एक सेकंड में कर लूंगा, मैं भी एक सेकंड में कर लेता हूँ। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। नहीं निकल रहा, आने वाले। 11, 12,
1 मिनट में निकाल के दे दूंगी। निकाल लोगे? हाँ। निकालो यहाँ। 16 हार गया बाप। निकालो। यार मुझे याद हाँ, है। निकालो चलो निकालो। अगर इसको देखते हैं कितने सेकंड में निकालती हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 गलत कर रही। बच्चों को तो बच्चे करेंगे अभी। निकालो। आप जो पहले कर रहे थे ना ये वाला देखा मस्त निकल। और जो लगाना पड़ते ना बड़ा। नहीं ना आदि तो अभी निकाल देता है। आदि को देखा, आदि निकालेगा। आदि को देखिए भाई ट्रिक है क्या, ट्रिक आपको बताएगा हादी, क्योंकि ये हादी का ही गेम है। बचपन में यार मैंने सॉल्व किया, निकालो हादी। खोली थी भाई हादी की ट्रिक है और हादी निकाल के जाएगा। पहले इधर दिखाओ सामने। हादी क्या ट्रिक है ये? देखो हादी। ओए 1 सेकंड में वाह, कैसे कैसे? दोबारा करो दोबारा। ये यूं हाँ वाह यार, 1 सेकंड में निकाल जाते। गुड हो गया भाई। क्या है ये? व्हाट इज दिस? क्या है? टक टक है, टक टक है भाई ये। भाई हम लोग मामू के घर से निकल गए भाई, और मामू तो आए नहीं। मामू का हमने 12 बजे तक वेट किया। मामू पता नहीं कहाँ जुलूस हो गया। कहाँ है मेरे बदला आलम? नहीं काम से गए हुए थे कहीं। चलते हैं और लाइटें शाइटें देखें भाई। यहाँ पे लाइटें बहुत लगती है यार, बिल्डिंग सजी हुई होती है। ये देखें आप, पूरा सजा हुआ है वहाँ से वहाँ अच्छा लग रहा है। क्योंकि आज 11 रबीउल अव्वल है, लेकिन ये व्लॉग हो सकता है आपको 12 रबीउल अव्वल जब गुजर जाए तब मिले, क्योंकि हो भी सकता है कि हम कल का व्लॉग कल ही अपलोड करें 12 रबीउल अव्वल। तो चलते हैं घर पे। फिलहाल तो मैं गाड़ी शाड़ी निकाल लूँ और मिलते हैं घर पे आप लोगों को।